आज 21 दिन हो गया चिक्स को। अभी तक तो ठीक थे, लेकिन आज सीआरडी का असर बहुत ज़्यादा दिखा, क्योंकि पहले से था हल्का, तो मेडिसिन चल रहा था, ठीक था, लेकिन आज बहुत ज़्यादा बढ़ गया। और मोर्टलिटी भी काफ़ी हुआ है आज, कि 9 ठो मोर्टलिटी हो गया है। और इतना ज़्यादा बढ़ने का कोई संभावना नहीं था, लेकिन ज़्यादा हो गया है। अब मेडिसिन चलेगा, मोर्टलिटी हुआ है ही।